يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. ولياً وحافظاً وقائداً وناصراً ودليلاً وإلهاً حتى تسكنه أرضك تهوى وتمتعه فيها طبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات پڑھیں محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد فقط قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا. صلوات پڑھے محمد وعلی محمد. دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جو مقصد زندگی لے کر ان مجالس میں آتے ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دے. کل بھی عرض کیا کہ زندگی انسان اور زندگی حیوان میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ حیوان کی زندگی کا کوئی بڑا مقصد نہیں ہوتا. انسان انسان ہے اپنے مقصد اپنے ایم اپنے بہت بڑے گول کی وجہ سے. اگر ہمارے اہداف مقاصد حیوانی ہوں تو سورہ جمعہ میں خدا نے کہا کہ مثل الذین حملوا التوراۃ کمثل الحمار یحمل اسفارا. بعض لوگوں کی مثال اللہ کہتا ہے گدھوں کی طرح ہے. ہم ان دو آنکھوں سے انسان اسے کہتے ہیں جو دو ٹانگوں پہ چلے. اللہ کی نظر میں یہ انسانی شیپ تو ہے بٹ انسان وہ ہے جو خلقت کے مقصد کو پورا کرے. تبھی فرمایا قیامت کے دن کچھ لوگوں کو اٹھایا جائے گا قردتن خاسئن. بعض لوگ بندروں کی صورت میں بعض لوگ مکھیوں کی صورت میں مختلف اینیملز کی صورت میں انسان کو اٹھایا جائے گا. کیونکہ مرنے کے بعد جو جسم انسان کو قیامت میں ملتا ہے وہ اس کے عمل کی بنیاد پہ ملتا ہے. اگر زندگی انسانی گزاری تو جسم انسانی ملے گا. اگر زندگی حیوانی گزاری تو اس کی شکل جو خدا اسے دے گا وہ اینیمل کی شکل ہوگی. کہ ہم یہ سمجھیں کہ شاید قیامت میں اللہ کی دربار میں کوئی کیلکولیٹر ہے جس سے خدا کاؤنٹ کرے گا کہ پانچ نمازیں دس روزے رکھے اتنی کار خیر کیا تو یہ اجر ہے. فرما نہیں, یعرف المجرمون بسیما ہے. فرما قیامت کے دن اللہ مجرموں کو اور مجرم کی پہچان اس کے چہرے سے ہوگی. بسیما ہم ان کا چہرہ بتائے گا یہ مجرم ہے, ان کا چہرہ بتائے گا یہ مومن ہے. یہ کہا کہ یوم تر المؤمنون والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم. قیامت کے دن کو جیسے مومنوں کو دیکھو گے جن کے چہروں سے نور نکل رہا ہوگا. یا دعائے ندبہ اب پڑھتے ہیں کہ علی کے شیعہ علی منابر من نور. فرما قیامت میں شیعیان امیر المومنین نور کے ممبروں پہ تشریف فرما ہوں گے. تو یہ 60-70 سال کی زندگی انسان کو یہ کوشش کرنی ہے کہ میں قیامت کے دن یہاں انسان بن کے رہوں گا تو وہاں انسان بن کے اٹھایا جاؤں گا. اب انسان اور فرق حیوان کیا ہے؟ ایک مشہور کتاب ہے ورلڈ گنیز بک. میں نے کئی پوائنٹس مجالس میں پڑھے ہیں. اب ورلڈ گنیز بک انسانی کمالات کو وہاں پہ لکھتی ہے. مثلا ایک پاکستانی تھا اس کا ریکارڈ بنا انسانی کمالات انسانی ریکارڈز. دنیا کے لیے کمال کچھ اور ہے, اہل بیت کے لیے کمال کچھ اور ہے. جسے دنیا عقل مند کہتی ہے اسے اہل بیت عقل مند نہیں کہتے, اور جسے اہل بیت عقل مند کہتے ہیں اسے دنیا بے وقوف کہتی ہے.
कि मालिक अश्तर ने कहा कि मौला अली आपका दुश्मन जीतता जा रहा है, मिस्र आपसे ले लिया, जंग सफीन में वो मामला किया कि सारी जंग हाथों से निकल गई, मौला आपकी हुकूमत इराक तक महदूद हो गई है। और मौला लोग ये कहते हैं कि बहुत अक्लमंद है अमीर शाम। तो इमाम ने फरमाया कि अक्ल की डेफिनेशन क्या है? फरमाया ये मकर है, ये अक्ल नहीं है। कोई किसी को टोपी कराए और समझे कि मैं बहुत बड़ा अक्लमंद हूं, दरअसल वो खुद को टोपी करा रहा है। जब हम किसी को धोखा देते हैं, ये धोखा नहीं है, ये इंसान खुद को धोखा दे रहा है। तो मौला फरमाते ये मकर है, और ये जुमला उर्दू में इतना मुनासिब नहीं है कि मौला फरमाते अगर अली मकर करने पर आए तो अरब में अली से ज्यादा कोई शातिर नहीं है, कई रास्ते अली को भी आते हैं। लेकिन फरमाए क्योंकि अली साहिब अक्ल है, अल अक्लुमा उबिद बिर रहमान, हुक्म खुदा है कि अक्ल से रहमान की इबादत की जाती है, शैतान की इबादत नहीं की जाती। यानी अक्ल वो ताकत, वो पावर, वो नूर, वो लाइट है जो हमें बताता है कि राइट पाथ क्या है और रॉन्ग पाथ क्या है, सही रास्ता क्या है और गलत रास्ता क्या है। फरमा वरना मकर करने पर अगर अली भी आ जाए, तो हमें भी आता है मकर करना, लेकिन अल्लाह ने पैदा इसीलिए नहीं किया कि इंसान मकर करे, अल्लाह ने इसलिए पैदा किया ताकि इंसान क्या करे, अपनी अक्ल के जरिए से रहमान की इबादत करे। अभी अक्ल है क्या कि बार बार अल्फाज का तकरार, रिपीटेशन अगर मजालिस में हो, जिंदगी आकलाना, आकलाना जिंदगी वो है जो इंसान की अबदी जिंदगी को नूरानी बना देती है। तो अक्ल का अगर सिंपल ट्रांसलेशन की जाए ताकि बच्चे भी समझ जाएं, आगे जाके आप भी समझा सकें, देखिए अरब, आप सऊदी अरब जाएं, यूएई जाएं, तो अरब का लिबास देखें। अरब ये तो लिबास पहनते हैं, उसके ऊपर एक कपड़ा सर पे डालते हैं और उसके ऊपर अरकचीन बोलते हैं, एक गोल चीज जिसको बाज लोग टायर बोलते हैं, बाज लोग क्या बोलते हैं, गोल रस्सी सर पे रखते हैं, इसको अरब बोलते हैं इकाल। ये इनकी ट्रेडिशन है, ये आज तक रख रहे हैं। लेकिन ये क्यों रखते हैं? या आप ऐसे समझें कि आज हर मोमिन के जेब में गाड़ी की चाबी है, तो ये अरबों की गाड़ियों की चाबी थी, क्योंकि उस जमाने में अरबों की सवारी था ऊंट, और ये कहीं पर भी रुकते थे तो ऊंट, ताकि भाग न जाए, तो ऊंट जब बैठता था उसके घुटने में ये रस्सी जो थी ये बांध देते थे ताकि वो ऊंट आगे बढ़े ना, और हमेशा ये रस्सी इनके सर पे होती थी, और जब वापसी आए तो रस्सी ऊंट के घुटने से खोली, फिर ऊंट पे सवार हुए, फिर आगे बढ़ गए। तो इसे कहते थे इकाल। इकाल का मतलब है किसी चीज को गिरह लगाना, घुटने को बांध देना, किसी चीज को रोक लेना, और इसी इकाल के लफ्ज से निकला है अक्ल। अक्ल का तर्जुमा अगर इंग्लिश में सिंपल करके करें तो बनता है ब्रेक। किसी चीज को रोकने का नाम क्या है? अक्ल है। अब इस्लाम ने हर उस चीज को हराम किया जो इंसान की अक्ल को नुकसान दे, क्योंकि इंसान इंसान है अक्ल की वजह से, और अगर कोई चीज आपकी अक्ल को नुकसान देती है तो शरीयत ने उसे क्या करार दे दिया? हराम करार दे दिया। मसलन शराब ने इस्लाम हराम करार दी। अब आप पूछेंगे कि मौलाना शराब हराम क्यों है? अंगूर हलाल, उसका जूस जो शराब की सूरत में निकले हराम, खजूर हलाल, उसके शेप अगर बदल जाए शराब में आ जाए तो हराम। शराब क्यों हराम है? क्योंकि जब आप शराब पीते हो तो सबसे ज्यादा जो चीज इंसान की खत्म हो जाती है वो इंसान का कंट्रोल खत्म हो जाता है। जैसे आप बोले कि आप महंगी तरीन गाड़ी में बैठो लेकिन गाड़ी के अंदर ब्रेक ना हो तो गाड़ी किसी काम की नहीं, आपका भी नुकसान करेगी, अगले बंदे का भी नुकसान करेगी। तो हर वो चीज जो इंसान की अक्ल को जाइल करे, इंसान के ब्रेक को जाइल करे। अब अकल का पता कब लगता है कि मैंने ब्रेक कहां लगानी है कहां नहीं लगानी? अब ये शरीयत आपको बताती है कि जितनी इंसान की अकल मजबूत होती है उतना इंसान का कंट्रोल मजबूत होता है। मसलन बाप है सामने बेटा है, इन दोनों की लड़ाई हो गई, बाप ने अपने जवान बेटे को थप्पड़ मार दिया और जैसे आपने उसके चेहरे पर स्लैप किया, अब जाहिर है बच्चा है, जवान है, 16-17 साल की एज है, किसी को अच्छा नहीं लगता कि चार लोगों के सामने मेरी इंसल्ट की जाए, इसको गुस्सा आ जाएगा। अब जब गुस्सा आएगा तो ये बदला लेना चाहेगा, जब बदला लेना चाहेगा अगर अकल इसकी काम कर रही होगी तो फिर कुरान की आवाज आएगी, वला तकूदुल हुमा उफ्फिन, इंसान जब गुस्सा आए तो ये देखो गुस्सा किस पे उतार रहे हो, सामने बाप खड़ा है, सामने माँ खड़ी है, सामने बड़ी बहन खड़ी है, सामने कोई मुकद्दस शख्सियत खड़ी है, तो यह इंसान ने क्या करना है? अपने कंट्रोल को मजबूत करना है और अपने हाथों पर क्या करना है? कंट्रोल करना है। अब इंसान के वजूद में मुख्तलिफ चीजें हैं, इंसान के वजूद में एंगर भी है, इमोशन से भरा हुआ इंसान,
अब इंसान के वजूद में शहवत भी है, इंसान के वजूद में भूख भी है, इंसान के वजूद में प्यास भी है। ये फिलोसॉफी ऑफ रोजा कि खुदा ने कहा रोजा रखो और रोजे, हालांकि खाना पीना हलाल है। आप नमाज में जब आते हो तो नमाज में सर को लेफ्ट एंड राइट करना हराम हो जाता है, नमाज में जब आप आते हो तो नमाज में पीना हराम, नमाज में खाना हराम। ये 17 मिनट्स मुझे कौन सी ट्रेनिंग दी जा रही है कि बंदे खुदा अपने बदन को ऐसे चलाओ जैसे तुम्हारे खुदा को पसंद है। यानी अगर मैं सूरह हम्द की जगह पे सूरह कुल हुवल्लाह भी पढ़ना शुरू कर दूं तो मेरी नमाज बातिल है। आप कहेंगे कि मौलाना मैंने तो अल्लाह का जिक्र किया, नमाज बातिल क्यों है? तो अल्लाह कहता नहीं, मैं तुझे ट्रेनिंग दे रहा हूं कि 17 मिनट्स तेरी जबान वो बोले जो तुम्हारा खुदा चाहता है, तेरी आंखें वहां पढ़ें जहां तुम्हारा खुदा चाहता है, तेरा माथा वहां जाए जहां तुम्हारा खुदा चाहता है। तो अगर 17 मिनट्स तुम्हारी बॉडी अल्लाह की मर्जी से चल सकती है तो 24 आवर्स अल्लाह की मर्जी से क्यों नहीं चल सकती? ये ट्रेनिंग दी जाती है। लेकिन जिस इंसान के अंदर कंट्रोल ही नहीं है, जिस इंसान की अक्ल जाहिल हो जाती है, ये कंट्रोल, इसी कंट्रोल का नाम तकवा है। कि मौलाना तकवा का मतलब क्या है? जिसकी जितनी अक्ल मजबूत होती है उस इंसान का उतना तकवा मजबूत होता है। कि मैंने कहां से जबान से कौन सी बात करनी है, आंखों से क्या देखना है। मैं छोटी सी मिसाल दे रहा हूं, कोई काव हो, कोई भैंस हो, कोई बकरी हो, आपने अपने घर में रखी और घर के सामने एक छोटी सी जमीन पे आपने ग्रोस लगा दिया, घास लगा दी और बकरी को रखा कि ये घास खाए। अचानक से आपके घर का दरवाजा खुला और सामने जो आपका नेबर था, पड़ोसी था, उसकी घास भी लगी थी। बकरी को जब भूख लगती है तो उसको ये सेंस नहीं कि मैंने मालिक की जमीन से खाना है और नेबर की जमीन से नहीं खाना। बकरी चली जाएगी, वो मस्जिद की जमीन हो, मंदिर की जमीन हो, जहां भी घास मिले बकरी खाना शुरू हो जाएगी। यहां फर्क इंसान और फर्क हैवान है। इंसान को ये सेंस है कि मैंने किसका खाना है किसका नहीं खाना, अपना खाना है गैर का नहीं खाना, मैंने अपने को देखना है गैर को नहीं देखना। रसूल खुदा अपने असहाब के साथ मक्के की सरजमीन से गुजर रहे थे तो क्या देखा कि अरब के बड़े बड़े बहादुर, आज ताकतवर कौन, बॉडी बिल्डर्स, बड़े बड़े वेट उठाएं, डंबल्स उठाएं और समझें कि हम बहुत ज्यादा ताकतवर हैं, कि हमने 50 kg उठा लिया, हमने 100 kg उठा लिया, हमने 200 kg उठा लिया, लिहाजा हम बहुत ज्यादा क्या बन गए, ताकतवर बन गए। तो इन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह ये बहुत ज्यादा ताकतवर है क्योंकि इतना हैवी वेट ये लोग उठा रहे हैं। नबी ने एक निगाह की इन मुशरिकाने मक्का को और फिर मुस्कुराकर फरमाया कि मोहम्मद ने इनसे बड़ा बुजदिल किसी को नहीं पाया। कहने लगे या रसूल अल्लाह जो इतना ज्यादा वजन उठाए हम नहीं उठा सकते। आप किसी बॉडी बिल्डिंग उसमें चले जाएं, जिम में चले जाएं, एक बंदा मसलन 150 का वेट उठा रहा है और आप शायद 30 kg भी ना उठा सको, तो कहें या रसूल अल्लाह ये इतने बुजदिल कैसे हैं? नबी ने फरमाया बताओ इस पत्थर का वजन कितना होगा। कहने लगे या रसूल अल्लाह होगा कोई 60 kg, 70 kg, 80 kg। फिर फरमाया बताओ ये जो आंखों की पिलके हैं इसका वेट कितना है? ये जो आप मजलिस सुनते हुए आंख बंद करते हो खोलते हो बाज की बंदी रह जाती हैं, इसका वेट कितना है? या रसूल अल्लाह इन आंखों की पिलकों का, रसूल ने फरमाया वेट कितना है? तो कहा इसका तो कुछ भी नहीं, 2 gram, 3 gram, 4 gram। आंख जब हम बंद करते हैं खोलते हैं तो नबी ने फरमाया 4 gram वेट, एक तरफ 80 kg, 90 kg, 60 kg का, बताओ कितना बुजदिल है वो बंदा जो 80 kg वेट यहां उठा लेता है लेकिन जब निगाह नामहरम पे पड़ती है आंखों के वेट को बर्दाश्त नहीं कर पाता। दीन कहते हैं आंख बंद कर दो लेकिन इसकी आंख खुली की खुली रह जाती है। तो असल जो ताकत है, जो विल पावर है, वो इंसान के अकल का विल पावर है कि मैंने कहां पे ब्रेक लगानी है, कहां पे मैंने स्पीड लगानी है। जंग उहद में अली ने कहां ब्रेक लगाया और दूसरों ने कहां स्पीड लगाई, कि कहीं पे भागना बेहतर कहीं पे रुकना बेहतर। तो ये इंसान की अकल अगर मजबूत हो ये उसे सिखाती है कि तुमने क्या करना है। इसी तरह शिकम है। अब हम डेली बेसिस पे सुफरे पे बैठ के खाने खाते हैं। किसी ने मौला से पूछा कि मौला मैं शिकम की बीमारियों से बचना चाहता हूं, तो इमाम ने फरमाया अभी पेट में 2 लुकमों की जगह हो तो खाने को क्या कर दो, छोड़ दो। लेकिन हम एक लुकमा मुंह में होता है दूसरा पीछे से जबरदस्ती अंदर जा रहा होता है। अब यहां पे मौला ने साइंस भी बताई और शिकम का कंट्रोल भी बताया। यानी 24 आवर्स अगर हमने ये देखना है कि मेरी अकल कितनी मजबूत है। छोटे हमारे बच्चे होते हैं, माएं
जब बच्चों को खाना खिलाती, मौलाना बेटा बहुत कमजोर है, कहते अम्मा पेट पेट भर गया, लेकिन और जबरदस्ती कहती है नहीं खाओ खाओ ताकि क्या हो जाओ, मोटे हो जाओ। तो बचपन से हम बच्चों के जो विल पावर है, जो अक्ल, उसे क्या कर रहे होते हैं, कमजोर कर रहे होते हैं। तो जिसकी अक्ल जितनी मजबूत होती है, उस इंसान का ईमान उतना मजबूत होता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब कमाल इंसान अहले बैत की निगाह में, कमाल इंसान दुनिया की निगाह में, वर्ल्ड गिनीज बुक की बात कर रहा था, एक पाकिस्तानी ने रिकॉर्ड बनाया, उसने अपने सर से 1000 अखरोट तोड़े, वाह किया इन्होंने माशाल्लाह, कमाल इंसानी, अपने सर से 1000 अखरोट तोड़े उतने सेकंड में, तो कहा कि रिकॉर्ड बन गया। एक खातून ने पता नहीं कितने मिनट्स में 26 बर्गर खाए, कमाल इंसानी बना। किसी ने अपने सर पे 360 मरतबा वो इसी तरह सर पे घूमता रहा, कहा इसने बहुत बड़ा इंसानी रिकॉर्ड बना दिया है। अब यहां पे कंपेयर करें, मैंने कहा अगर किसी ने 28 बर्गर खा लिए ये कमाल इंसानी है, तो भैंस तो 50 खा ले। ये कमाल इंसानी है कि किसी ने पता नहीं 100 किलो वेट उठा लिया, तो गधा तो 200 किलो उठा ले। अगर ये कमाल इंसानी है कि इंसान इतना तेज दौड़ा, तो घोड़ा तो हमसे ज्यादा तेज दौड़े। कोई बोले मौलाना कमाल इंसानी ये है कि मेरी आंखें बड़ी खूबसूरत हैं, भाई खूबसूरत आंख की निशानी क्या, बड़ी आंख हो, तो मैंने कहा गधे की आंख इंसान से बड़ी है। कोई ये कहे कि कमाल इंसानी ये है कि मेरे बाल मौलाना बड़े सिल्की हैं, तो मैंने कहा घोड़े के बाल तुमसे ज्यादा सिल्की हैं। कमाल इंसानी न रंग है, न बदन है, न ये खाना है, न पीना है, कमाल इंसानी क्या है? कमाल इंसानी ना ज्यादा खाना, तभी खुदा कहता है खुलकल इंसान ज़ईफा, ए इंसान मैंने तुझे सारी मखलूकात से ज़ईफ बनाया। कि एक डेंगी का मच्छर इंसान को काट ले इंसान मर जाता है, छोटा सा सांप है अगर डस दे तो इंसान मर जाता है। न मैं हैवानों से तेज दौड़ सकता हूं, न मैं हैवान से ज्यादा खा सकता हूं। अगर कोई बोले रंग गोरा हो तो ये कमाल है, तो कबूतर हमसे ज्यादा गोरा रंग रखता है। अगर कोई ये कहे कि ज्यादा खाना कमाल है, तो अल्लाह कहता है आओ मैं गधा लेकर आता हूं, वो तुमसे ज्यादा खाएगा। अगर कोई ये कहे कि ज्यादा वेट उठाना कमाल है, बशर है, तो अल्लाह कहेगा हैवान इससे ज्यादा तुमसे आगे है, न खाना न पीना। अगर कोई कहे कि शहवत कमाल इंसानी है, तो शहवत अल्लाह ने हमसे ज्यादा किसके अंदर रखी है, हैवान के अंदर। अगर कोई कहे कि इज़्दाद औलाद, कि मेरे पास बच्चे बहुत ज्यादा है, ये कमाल इंसानी है, ये तो बच्चे अल्लाह हैवान को भी बहुत ज्यादा देता है। कमाल इंसानी क्या है? ऐसी ऐसा कमाल जिस चीज की वजह से खुदा इंसान को बनाने के बाद कहता है कि मैं बेहतरीन बनाने वाला हूं, मैं अहसनिल खालकीन हूं। और ये कहे कि इंसान वसखर लकुम मा फिस समावाति वमा फिल अर्ज़, मैंने पूरी कायनात को तुम्हारे लिए मुसखर किया, ये चांद, ये परंद, ये किंदील, शम्स व कमर, ये सब कुछ मैंने किसके लिए बनाया है, तुम्हारे लिए बनाया है। वो कौन सी ताकत है कि इंसान इतने बड़े दरियाओं को चीरता हुआ और कश्तियां बनाता है, हवाओं को चीरता हुआ जहाज बनाता है, पूरी दुनिया को गोया इंसान ने अपने कब्जे कुदरत में रखा हुआ है। फरमाया वो एक ही चीज है जिसका नाम अकल है। मैंने किसी हैवान को अकल नहीं दी, लेकिन तुझे अकल दी है। इसी अकल के जरिए से तो लॉयन और शेर को पिंजरे में अपना गुलाम बना देता है, इसी अकल के जरिए से तो दरख्तों को काट के कश्तियां बनाता है, इसी अकल के जरिए से तो लोहे को निकाल के जहाज बना देता है। यही अकल है जिसकी मजबूती से तो दुनिया का हाकिम बना देता है। लेकिन वही खुदा कहता है इंसान मैंने पूरी कायनात को तेरे लिए बनाया, लेकिन मैंने तुझे अपने लिए बनाया। ये किंदील शम्स व कमर तेरे लिए बने, ये दुनिया के खाने, ये नेमतें, ये सब कुछ तेरे लिए बना, लेकिन इस पूरी कायनात में अगर किसी को मैंने अपने लिए बनाया है, तो इंसान वो तू है जिसका वजूद खुदा ने अपने लिए बनाया है। अब ये बताइए कायनात का सबसे बड़ा वजूद कौन है? इंसान है। अब इतना ताकतवर वजूद अल्लाह ने इंसान को दिया, अब अगर इस वजूद को इंसान जाया करेगा, अपनी एनर्जी को गलत चीजों पर लगाएगा, तो उसकी सजा भी खुदा इंसान को
ज्यादा देता है। तो अब आइए, मजलिसे हुसैन का मतलब यह है कि इंसान अपनी उकूल को क्या करे, मजबूत करे। जितनी अक्ल इंसान की मजबूत होगी उतना अमल इंसान का बुलंद होगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। या अली, 7 years तक फरमाया तुम्हारी औलाद किंग है, बादशाह है। 7 to 14 फरमाया तुम्हारा गुलाम है। 14 to 20 फरमाया तुम्हारा वजीर है, एडवाइजर है। क्यों कहा कि टिल 7 ये किंग है, मतलब इसको जब पालो तो एक बादशाह की तरह पालो, क्योंकि 7 साल तक बच्चे में अक्ल नहीं होती, ये लर्निंग की एज में होता है, ये चीजों को देखता है, बांपता है। इसे आजादी दो 7 years तक, 6 years तक, क्योंकि अगर 7 साल तक इस पर सख्ती करोगे तो ये चीजों को परखना छोड़ देगा। बच्चा एक बार पूछेगा कि बाबा ये क्या है, आप बोलोगे ये चिड़िया है। दोबारा पूछेगा बाप से ये क्या है, बोलेगा ये चिड़िया है। तीसरी बार पूछेगा तो बाप को तो गुस्सा आ जाएगा, लेकिन माँ से 100 बार भी पूछे, माँ बार बार बच्चे को जवाब देती रहती है। फरमाया मर्द मजहरे जलाले खुदा है, औरत मजहरे जमाले खुदा है। ये अल्लाह की सिफात का मजहर है। मर्द चाहो जलाल, गैरत, गुस्सा मर्द में ज्यादा, औरत मजहरे जमाले परवरदिगार आलम। तभी तरबियत की जिम्मेदारी खुदा ने किसको दी, औरत को दी। मर्द की जिम्मेदारी रखी ये फाइनेंशियल चीजों को मजबूत करेगा, औरत की जिम्मेदारी ये नस्लों को क्या करेगी, तरबियत करेगी। उलमा फरमाते अगर अब्बास अब्बास बने, ये कमाल उम्मुल बनीन का था। ये माओं की गोदों का असर है जिसकी वजह से अब्बास अब्बास बने। हर चीज अहले बैत ने बताई है। कभी आप दीन को जब डिटेल से पढ़ेंगे तो यहां तक बताया कि जब सुफरे पे बैठो तो खाना कैसे खाओ, बिस्तर पे जाओ तो करवट किस तरफ रखनी है, वॉशरूम जाओ तो पहला कदम कैसे रखना है, बात करनी है तो बात कैसे करनी है। मतलब अल्लाह ये चाहता है कि हमारी पूरी जिंदगी इस तरह से गुजरे जिस तरह परवरदिगारे आलम चाहते हैं। हर चीज की लर्निंग परवरदिगारे आलम ने दी है। लेकिन फिर वही बात है कि जब तक हम अपनी उकूल को मजबूत नहीं करेंगे। फरमाया जिस्म की गजा ये खाना पीना, अकल की गजा इल्म है। तभी फरमाया उत्लुबुल इल्मा मिनल महद इलल्लहद, इल्म हासिल करो गहवारे से लेकर कब्र तक। दुनिया की यूनिवर्सिटियों में रिटायरमेंट की एज होती है, लेकिन इस्लाम में इल्म हासिल करने की कोई एज अल्लाह ने नहीं रखी है। तो फरमाया जब तक इंसान जिंदा है इल्म हासिल करता रहे। अब सवाल यह है कि डेली बेसिस पर हम कितना इल्म हासिल करते हैं। 10 मिनट्स हम नॉलेज को देते हैं, 10 मिनट हम इल्म को देते हैं। सबसे बड़ी कीमत, सबसे बड़ा खजाना क्या है, नॉलेज है और इल्म है। मौला के पास एक शख्स आया, कहने लगा मौला दुआ करिए मैं अमीर बन जाऊं। इमाम ने फरमाया ये बता, ये लोग देख रहे हो, देखने से पता चलता है कौन अमीर है कौन गरीब है? इमाम ने कहा नहीं। इमाम ने फरमाया ये बता, अगर अमीर बन जाओगे तो तुम्हारे वजूद में किसी चीज का इजाफा होगा? मसलन आज 2 बाजू हैं और अमीर बनने के बाद 4 हो जाएं, 2 आंखें हैं और अमीर बनने के बाद 4 हो जाएं? नहीं मौला, किसी चीज का इजाफा नहीं होगा। इमाम ने फरमाया फिर अली से वो मांग जिससे तुम्हारे वजूद में किसी चीज का इजाफा हो। ऐसी चीज क्यों मांगता है कि जिससे तुम्हारे वजूद में किसी चीज का इजाफा ना हो। आगे कराती बहुत प्यारा जुमला फरमाते थे, कहते थे लोग जाते हैं करबला, मौला हुसैन के जरिए को पकड़ते हैं और का ऐसी ऐसी चीजें इमाम हुसैन से मांगते हैं कि वो चीजें तो इनको दुनिया वाले भी दे दें। कोई घर मांगता है, कोई बीवी मांगता है, कोई दौलत मांगता है, कोई गाड़ी मांगता है, कोई जॉब के पीछे। तो कहा कि हुसैन से वो मांगो जो दुनिया वाले तुझे न दे सके। गाड़ी तो दुनिया कोई अमीर भी दे देगा, घर तो कोई आपको लेकर भी दे सकता है। हुसैन से वो मांग जो तुझे दुनिया वाले न दे सके। तो किसी ने कहा कराती फिर हम ये घर गाड़ी छोटी मोटी चीजें मांगते हैं, हमें इमाम हुसैन अता क्यों करते हैं? तो फरमाया कभी कभी बच्चे वालिदैन से खिलौनों पर जिद करते हैं तो वालिदैन उनको लेकर दे देते हैं, तो खिलौने समझ के इमाम हुसैन अता कर देते हैं। तो कहा कि फिर मौला हुसैन से क्या मांगे? कहा वो मांगो जो दुनिया वाले नहीं दे सकते। कहा क्या मांगे? कहा हुसैन से खुदा मांगो। दुनिया का कोई भी बंदा आपको अल्लाह की मारिफत नहीं दे सकता। फिर फरमाया जब मुसल्ली इबादत पर जाओ तो अल्लाह से हुसैन मांगो, क्योंकि दुनिया की कोई ताकत तुझे हुसैन नहीं दे सकती। हुसैन से खुदा मांगो और खुदा से हुसैन इब्ने अली मांगो। तो जिस इंसान की अकल जितनी बुलंद है वो इंसान
वो डिमांड करता है अल्लाह के दरवाजे से और मुसल्ले से, मैं समय तमार क्या मांग रहे हैं, हबीब इब्न मज़ाहिर क्या मांग रहे हैं, इमाम हुसैन शब आशूर क्या मांग रहे हैं। मसला यह है कि हमारी जिंदगियों के मसाइल इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि हमारी जिंदगियां आकिलाना जिंदगी नहीं है। हमारे एक दोस्त थे ईरान में पढ़ते थे, हकीकत भी है थोड़ा सा लतीफा भी है, फरमाते मौलाना जब कुम में 25-30 साल पढ़ने के बाद हम पाकिस्तान के पंजाब गए, वहाँ एक शहर है बखर, कहते वहाँ गए, छोटी मोटी मस्जिद थी, वहाँ पे पेश इमाम लग गए। अब कह रहे डेली बेसिस पे हम इंतज़ार में थे कि लोग आएंगे और हमसे आके शरी मसले पूछेंगे, नमाज का मसला, रोजे का मसला, हज का मसला, ज़कात का मसला, लेकिन कह रहे मौलाना 95% जो लोग आते थे ये मसाइल हमसे नहीं पूछते थे। अक्सर ख़वातीन आती थी और मसला क्या था कि मौलाना घर में ये मसला है कोई तावीज़, मौलाना मियाँ का ये मसला है कोई ऐसा तावीज़, फला के साथ झगड़ा है कोई तावीज़। तो हमारे दोस्त कहते मैं परेशान होगा, ये इल्म तो हमें किसी ने कुम में पढ़ाया ही नहीं और लोगों को जो चाहिए वो यही तावीज़ वाले मसले चाहिए। तो कहते ये घर के झगड़े मुझे बताती, मैं इसे चार फरामीन सुनाता, नसीहत की बातें सुनाता। तो कहती आप कैसे मौलवी हो, कहाँ पढ़ के आए हो, यहाँ इतने लोग हैं ऐसे ऐसे तावीज़, और हमने कहा कुम से कोई बहुत बड़ा मौलाना आ रहा है तो इसका तो तावीज़ ऐसा होगा कि फौरन हमारा मसला क्या हो जाएगा, हल हो जाएगा। कह रहे मौलाना आप देखूँ ना कोई लिफ्ट करा रहा है ना कोई मस्जिद में आ रहा है, और मशहूर हो गया कि इस मौलवी को कुछ आता ही नहीं है, मतलब नमाज का नहीं, रोजे का नहीं, हज का नहीं, ज़कात का नहीं, सारे मसले कह रहे हैं तावीज़ पे शुरू होते थे और तावीज़ पे ख़त्म हो जाते थे। तो हमेशा कहता हूँ कुछ मौलवी हमेशा खुश रहते हैं, कुछ मौलाना हमेशा परेशान रहते, तावीज़ वाला मौलवी हमेशा खुश रहता है। शॉर्टकट्स हैं दीन इस्लाम के, क्योंकि अमल हमने नहीं करना, हमने हमेशा किसके पीछे जाना है, शॉर्टकट के पीछे जाना है। अब कह रहे एक खातून डेली आती थी और उनका मसला था अपनी सासू माँ से, कहते मौलाना सुबह से उठती हूँ शाम तक घर में लड़ाइयाँ चिकचिक होती रहती है और मुझे बुरा भला कहना शुरू करती हैं और ज़ाहिर है घर में लड़ाई होती है, तो कहा मुझे कोई ऐसा तावीज़ दें कि आज के बाद ये मुझे कुछ भी न बोलें ताकि घर में क्या आ जाए, सुकून आ जाए। तो कहते मैंने छठे इमाम का फरमान पढ़ा, कल्लिमुन्नास बक़द्र उक़ूलिहिम, लोगों से इतनी बात करो जितनी उन लोगों की अक्ल है। तो मैंने उस तावीज़ को पैगाम दिया, मैंने कहा आ जाओ आज ऐसा तावीज़ देता हूँ जो तुम्हें किसी भी मौलवी साहब ने नहीं दिया होगा। कहते खुशी खुशी आ गई, मैंने एक कागज़ उसे दिया। अब पूछने लगी कि मौलाना इस कागज़ का क्या करना है, किसी पत्थर के नीचे रखना है, पंखे के साथ बांधना है, तेल में डुबो के जलाना है, दरिया में फेंकना है। तो गोया इसने पूरी PhD की हुई थी, सारे तरीके इसको पता थे। मैंने कहा क्योंकि मैं मौलवी बड़ा हूँ तो तुम्हें तावीज़ का तरीका भी नया बताऊंगा जो आज तक आपको किसी ने न बताया हो। कहा मौलाना क्या करना है, कहा देखो जब सासू माँ लड़ाई शुरू करे ना घर के अंदर, जैसे झगड़ा शुरू हो जाए, तो क्या करना, तावीज़ को अपने दांतों के नीचे रखना, जितना वो तुम्हें बुरा भला कहे तुम उतना इसे दबाते रहना। कहती लेकर चली गई, कहते मौलाना इतने दिन रहा किसी ने कोई खिदमत नहीं की। 3-4 दिन के बाद यही खातून आई लस्सी लेकर, चावल की रोटी लेकर, साग लेकर, मक्खन लेकर। मैंने कहा आज इतनी खिदमत, कह रही मैंने इतने तावीज चलाए लेकिन किसी में कोई भी असर नहीं था, ये जो आपने तावीज दिया है इसमें बहुत बड़ा असर था। तो मैंने कहा कि तावीज है, कहते हाँ वो मैंने बांध के रखा हुआ है, जब लड़ाई शुरू होती है मैं तावीज को दांतों के नीचे देके दबाती रहती हूँ। तो मैंने कहा बोला जरा तावीज खोलो तो सही इसमें क्या लिखा है मैंने। कहते उस खातून ने जैसे तावीज़ खोला कुछ भी नहीं, सफ़ेद कागज़। वो और गुस्सा हो गई, मौलवी साहब आपने मुझे धोखा दिया और ये किया, मुझे सफ़ेद कागज़ दे दिया और ये कोई तावीज़ नहीं था। उसने कहा यही तो मेरा कमाल है कि मैंने कुछ लिखा नहीं लेकिन उसमें असर इतना है, यही तो बहुत बड़े तावीज़ लिखने वाले का कमाल है, वो कुछ लिखते हैं तो असर होता है। आज मैंने कुछ भी नहीं लिखा लेकिन तुम्हारे घर में झगड़ा ख़त्म हो गया। कहा मौलवी साहब आपने मेरा मजाक उड़ाया, मैंने कहा ये कागज़ मुझे दो। और मैंने कहा खातून ये कागज का असर नहीं, ये अली के फरमान का असर था। अगर पहले दिन से अली के फरमान पे अमल करती तो कभी भी तुम्हारे घर में झगड़ा नहीं होता। क्या मतलब अमीरुल मोमिनीन का, अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं जब भी लड़ाई हो तो बेहतरीन काम यह है कि बंदा क्या इख्तियार करे, खामोशी इख्तियार करे।
क्योंकि लड़ाई की मिसाल फुटबॉल की बॉल की तरह है, आप जितना तेज दीवार पे मारोगे उतना तेज रिटर्न होके वापस आएगा। बोला फरमाते बेहतरीन काम जब इंसान को गुस्सा आए, लड़ाई आए, घर में कोई भी मसला हो, क्या कर दे, फौरन खामोशी इख्तियार कर दे। कहा पहले ये होता था कि तुम एक सुनाती थी, तुम्हारी सास तुम्हें दो सुनाती थी, फिर तुम रिटर्न में चार सुनाती थी, झगड़ा कहीं रुकने वाला नहीं था। लेकिन अब तुम्हारी सास भी सोचती होगी ये मेरी बहू कब से इतनी नेक हो गई, मैं सुनाए जा रही हूं लेकिन ये दांतों को दबाए जा रही है। अब जब रिटर्न जवाब नहीं आएगा तो लड़ाई कहां क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। तो इंसान को पता होना चाहिए मैंने कहां पे कौन सा लफ्ज अदा करना है, कहां पे कौन सा लफ्ज अदा नहीं करना। तो जब तक इंसान का विल पावर मजबूत ना हो तब तक इंसान मोमिन नहीं बन सकता। किसी ने कहा मौलाना मेरा फला दोस्त है उसने 20 साल से किसी नामहरम को नहीं देखा, मौलाना 20 साल से किसी गलत जगह पे नहीं गया, 20 साल से उसने ये नहीं किया वो नहीं किया। तो हमने कहा भाई कितना बड़ा नेक आदमी है 20 साल से, बाद में पता चला 20 साल से वो जेल के अंदर था। अबे ये कोई कमाल थोड़ी है कि आपको गुनाह का मौका न मिले और आप बोलो कि मैं बहुत बड़ा मुत्तकी हूं। मुत्तकी वो है जिसे गुनाह का मौका मिले और गुनाह न करे, इतना उसका इरादा मजबूत हो। आज सबसे बड़ा इम्तिहान इंसान का है, घर में बैठते हो हाथ में मोबाइल है, क्या देखना है क्या नहीं देखना, किससे बात करनी है किससे बात नहीं करनी। ये तमीज अगर हमारी नस्लों में आ जाए, अगर हम इस इरादे को मजबूत कर दें कि फरमाया अल मोमिन का जबल और रासिख, मोमिन की मिसाल एक मजबूत पहाड़ की तरह होती है। पहाड़ क्यों कहा, फरमाया बाज लोगों का ईमान कर रुआ मच्छर की तरह है, जहां की हवा लगी वहीं पे चले जाते हैं। लेकिन मोमिन हर रंग में हर हवा में कभी अपने वजूद और ईमान को खराब नहीं करता। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो जब तक हम अपने कॉन्सेप्ट्स को सही नहीं करेंगे, बारहा कहा कि मोमिन मौत का आशिक होता है, मोमिन मौत से, हम में से कितने लोग हैं जो मौत से नहीं डरते, हर आदमी मौत से डरता है। हम मौत से क्यों डरते हैं, ये आपके हाथ के दो तरफ हैं, ये तलवा है, ये हाथ का पिछला हिस्सा है। अगर यहां पे कोई टैप सॉल्यूशन लगाए और तेज खींचे कोई तकलीफ होगी नहीं, लेकिन अगर हाथ के पिछले हिस्से पे टैप सॉल्यूशन लगाए और उसको खींचे तो क्या होगी, क्यों होगी तकलीफ, क्योंकि यहां बाल है, यहां बाल नहीं है। तो यहां जब खींचोगे तो बाल उसके साथ खींचते हैं तो तकलीफ होती है। कहते हैं जब इंसान मरता है सकरात का वक्त आता है तो बाज लोगों को तकलीफ नहीं होती रूह निकलते वक्त, बड़े सुकून से, फरमाया मोमिन के लिए से जैसे गुलाब का फूल उसे सुखाया जाए रूह बदन से निकल जाती। बाज लोगों को ऐसे ही तकलीफ होती है जैसे पिछले हाथ के तलवे पे टैप सॉल्यूशन लग गए हों। फरमाया अगर उसने अपने सारे महबूब दुनिया में बनाए, जब उन महबूबों से जुदा होता है तो उसके पूरे वजूद को क्या होती है, तकलीफ होती है। पूरी मेहनत करके एक बहुत बड़ा घर बनाया, पहले दिन घर में एंटर हुआ अटैक हुआ बंदा मर गया। अब जब दुनिया से जाता है तो सारी मेहनत क्योंकि यहां की है, जब उससे जुदा होता है तो क्या होती है, इसे तकलीफ होती है। बेतहाशा जब अपने अतराफ में चीजों से मोहब्बत करता है, अब जब इन मोहब्बतों से जुदा होता है तो उस इंसान को क्या होती है, तकलीफ होने लगती है कि एक सेकंड में सब खत्म, सब छोड़ के जा रहा हूं, क्या साथ लेकर जा रहा हूं, तो इंसान तकलीफ में आ जाता है। लेकिन फरमाया वो खुशी खुशी जाता है जिसने सारे महबूब यहां नहीं वहां बनाए, कि फरमा मन यमुत यरनी, जो भी दुनिया से जाएगा वो अली की ज्यारत करेगा। अब जिसका महबूब अली इब्न अबी तालिब है, जिसका महबूब खुदावंद मुताल है, ये मौत से कभी घबराता नहीं, ये आशिकों की तरह आगे बढ़ता है क्योंकि इसका माशूक और महबूब कहां पर है, वहां पर है। कितने फदाइल अमीरुल मोमिनीन को मिले, हसनैन के बाबा बने, सैयदा से शादी हुई, बाबे मदीनतुल इल्म बने, कभी अली ने नहीं कहा कि अली आज कामयाब हुआ। लेकिन शबे 19 जब मौला के सर पे जरबत लगी तो फरमाया रब काबा की कसम अली आज कामयाब हुआ। तो अहले बैत के लिए कामयाबी अपने माशूक और महबूब से मिलने का नाम है। एक रीजन जो मैंने लोगों में देखा, इशारा कर रहा हूं तफसील कल में आऊंगा, हम मौत से क्यों डरते हैं, क्योंकि हमारा पूरी 60-70 साल जिंदगी इस बदन के साथ गुजरती है।
अब ये कमरा बहुत बड़ा है, आप बड़े सुकून से सांस ले रहे हैं, लेकिन कभी कभी अगर आप एक लिफ्ट में सवार हो, लिफ्ट बंद हो जाए तो आपका सांस घुटना शुरू हो जाता है। रोशनी आपको अच्छी लगती है, अगर अंधेरा हो जाए, अंधेरे से इंसान बहुत घबराता है। अब इंसान जब अपने मरहूमीन को कब्र में उतारता है तो फिजिकल क्या देखता है कि एक बदन एक छोटी सी जगह में जा रहा है, अंधेरा है, वहां पे बिच्छू हैं, कीड़े हैं, मकोड़े हैं, और फिर उस कब्र को बंद कर दिया जाता है। अब ये देख रहा है, ये सिर्फ देख नहीं रहा, ये एक इमेजिनेशन के साथ देख रहा है, इमेजिन ये कर रहा है कि एक दिन मुझे भी इसी कब्र के अंदर उतारा जाएगा। अब जब उतारा जाएगा तो मैं सांस कैसे लूंगा, कोई नहीं, अकेला होऊंगा, तन्हाई किसी को पसंद नहीं, रोशनी नहीं, तो इसके अंदर एक खौफ आता है। इसी खौफ के मारे ये जैसे जैसे बूढ़ा होता जाता है, एक डिप्रेशन में जाता है, करे इसी कब्र में उतारा जाएगा, मेरी सांस घुटेगी, मेरा दम घुटेगा, जिंदगी कैसे होगी। और फिर मौलानाज ने इतनी हदीसें सुनाई, फिशार कब्र होगा, बिच्छू आएंगे और आग होगी और ये होगा और वो होगा, और इसके खौफ में क्या हो जाता है, इजाफा हो जाता है। सबसे पहले तो याद रखिए, कब्र जब हम बोलते हैं और अजाब कब्र जब बोलते हैं, उससे मुराद ये मिट्टी वाली कब्र नहीं है, क्योंकि अगर इसी मिट्टी वाली कब्र में अजाब होना होता, बदन को पसलियों को एक कर देना होता, तो फिर हिंदू सारे बच गए भाई, हिंदुओं ने बॉडी को जला दिया, अब हिंदुओं की तो कोई कब्र है ही नहीं, तो फिर मुनकिर नकीर कहां पे आएंगे, फिशार कब्र कहां पे होगा, या वो लोग जो दरियाओं में डूब के मर गए उनकी कब्र का क्या होगा, जो दरियाओं के जहाजों के इंसिडेंट में जहाज क्रैश कर गया उनकी कब्र का क्या होगा, जो बम ब्लास्ट में मर गए उनकी कब्र का क्या होगा। तो हिंदू तो फिर बड़े स्मार्ट और चालाक निकले, उन्होंने कहा इतना मुसलमानों ने अजाब बता दिया, हम तो मुनकिर नकीर से भी भाग निकलेंगे, और मुर्दे को जला दो, एक ही बार तकलीफ दो और उसके बाद कहानी खत्म। कब्र से मुराद ये मिट्टी वाली कब्र नहीं है, इस मिट्टी वाली कब्र में सिर्फ बदन को रखा जाता है। इसका भी रीजन है, मुसलमान जलाता क्यों नहीं, दरिया में क्यों नहीं फेंकता, पहाड़ियों पे क्यों नहीं रखता, ये अपने मुर्दों को मिट्टी के अंदर क्यों डालता है, क्योंकि ये इस्लाम दीन लॉजिक है। अल्लाह कहता है अमानत जहां से ली है उस अमानत को वहीं क्या करो, पलटाओ। बॉडी किस चीज से बनी है, मिट्टी से बनी है, नुतफे से मुजगा बना, अलका बना, छोटा सा बदन बना, फिर आपने पूरी जिंदगी ग्रो किया, कभी गोश्त खाया, कभी सब्जी खाई, कभी पानी पिया, ये जो सब्जी खा रहे हो कहां से निकली, जमीन से निकली, ये जो बकरी वकरी खा रहे हो उसने क्या खाया था, घास खाई थी। जो प्रोसीजर देखोगे तो इंसान किस चीज से बना है, मिट्टी से बना है। तो अल्लाह कहते हैं जो चीज जहां बनी है उसे वहां वापस कर दो, इसे दफना दो, क्योंकि हम आग से नहीं बने, अगर आग से बने होते तो शायद खुदा कहता है इस बदन को आग के हवाले करो, क्योंकि हम मिट्टी से बने हैं, मिट्टी में दफनाया जाता है। दूसरा रीजन दफनाने का यह है, और जल्दी दफनाने का, क्योंकि बाप बेटा मां से मोहब्बत करता है, बेटा बाप से मोहब्बत करता है, भाई भाई से मोहब्बत करता है, मोमिन मोमिन से मोहब्बत करता है, का जल्दी दफनाओ ताकि ये मोहब्बत कराहत में न बदल जाए। जनाजा 3 दिन अगर घर में रहेगा ऐसी बदबू हो जाएगी कि उस सगे रिश्ते से इंसान को क्या होने लगेगी, कराहत होने लगेगी। तो कहा कि मोहब्बत बाकी रखो, जितना जल्दी हो सके उसे क्या कर दो, दफना दो, जब तक बॉडी नॉर्मल है उसे इंसान क्या कर दे, दफना दे। तो दफनाने का जो फिलोसोफी है वो सिर्फ यह है कि अमानत को जमीन की तरफ वापस पलटा दिया जाए, उसके बाद ताकि बदन खराब भी ना हो या जमीन की तरफ पलटा दिया जाए। अब सवाल यह है कि हमारे जो रूह है वो कब तक इस बॉडी के साथ रहती है, रूह तब तक रहती है जब तक इसे दफनाया नहीं जाता। यहां आपने कब्र का दरवाजा बंद किया, यहां रूह पलट के चली जाएगी। अब सवाल है कि रिवायात में जो इतना बोला गया कब्र में अजाब होगा, मुनकर नकीर आएंगे, ये अजाब होगा, वो अजाब होगा, कब्र बड़ी हो जाएगी और आग आएगी, अगर फिजिकल आप कैमरा भी रखें, ऐसा कुछ कब्र में होता नहीं है। कब्र से मुराद आलम बरज़ख है। इंसान चाहे जहाज में मरे, चाहे पानी में डूब के मरे, चाहे लाख हिंदू जिस्मों को जला दें, सबकी अरवा कहां जाती हैं, आलम बरज़ख में जाती हैं। आलम बरज़ख ही हमारा क्या है, कब्र है, वहां पे नेमत देखनी है आलम बरज़ख में। जो कुछ इंसान देखेगा वो आलम बरज़ख में देखेगा। अब सवाल यह है कि मौत के खौफ को खत्म कैसे किया जाए, हम बिल्कुल मौत से न डरें। तो फरमाया मौत का खौफ तब खत्म होता है जब इंसान मकाम यकीन तक पहुंचे। सवाल करूं
इल्म में और यकीन में जमीन और आसमान का फर्क है। आप सबको एक चीज का इल्म है लेकिन यकीन नहीं है। इंसान गुनाह क्यों करता है? क्योंकि उसे इल्म है कयामत है पर कयामत पर यकीन नहीं है। छोटी सी एक एग्जाम्पल दूं, रब्ते मुसीबत, वक्त बहुत हो गया। मसलन आप सबको यकीन है या इल्म है कि मुर्दा नुकसान नहीं देता? अगर मैं आपको बोलूं कि अगर कोई मर जाए तो उठ के आपको मार सकता है, ऐसा है? जो आदमी मर जाता है वो कोई आपको नुकसान दे सकता है? नहीं दे सकता, ठीक है। तो अगर यहां पे कोई मोमिन मर जाए और हम आपको बोलें कि इसका जनाजा सेंटर के अंदर रखते हैं, सारे चले जाएं, आप अकेले उसके साथ पूरी रात रहो और कुरान पढ़ो, कितने लोग रहेंगे? अभी आपने बोला कि मुर्दा नुकसान नहीं देता, पर कोई ऐसा बंदा नहीं है जो डेड बॉडी के साथ होल नाइट एक जगह पे गुजारे। इसका मतलब मुझे इल्म है मुर्दा नुकसान नहीं देता, बट मुझे यकीन और बिलीव नहीं है। मैं कहता हूं शायद कहीं पे रात को उठ के खड़ा ना हो जाए। अब जब जिंदा था उसने नुकसान नहीं दिया तो मरने के बाद मुझे क्या नुकसान देगा? बट ये खौफ और वहम, एक ईरान का ड्राइवर था, कहते हैं बर्फ के मौसम में, कहते मौलाना सर्दी का मौसम था, हम गाड़ी रोकते थे, बड़े बड़े ट्रक चलाता था। कहता है सुबह कोई 3-4 हुए, एक मस्जिद थी, मैं वहां पे रोका, मैंने कहा नमाज भी पढ़ता हूँ, 2-3 घंटे सो के फिर नाश्ता करके यहां से निकल जाता हूँ। कहते हैं मस्जिद का दरवाजा खटखटाया, कोई नहीं। जब मस्जिद के अंदर गया, शदीद सर्दी, मस्जिद के अंदर कंबल के अंदर एक आदमी सो रहा था। कहते मैंने कहा मस्जिद का मुअज्जिन होगा, मैं भी उसके साथ उसी कंबल के अंदर, मैंने उसे उठाया नहीं, उसी कंबल के अंदर मैं उसके साथ सो गया। कहते यहां तक हल्की हल्की सुबह हुई, मैं उठा, मैंने कहा अभी तक सो रहा है, उठा ही नहीं। कहता मैंने कहा मैं वजू करता हूं, मैंने वजू किया, इतने में देखा सारे गांव वाले हाथ में लालटीन और आग है, वो आ रहे हैं। कहता मैंने मस्जिद का दरवाजा खोला, वो सब मुझे देख के अल फरार, सारे सारे भाग गए। कहता मैं परेशान, कोई जिन देखा है इन्होंने, ये मुझे देख के क्यों भाग रहे? कहता फिर मैंने आवाजें दी, भाई इधर आओ, मैं ड्राइवर हूं, कहां जा रहे हो? फिर एक आया, दो आए, तीन आए, सारे आके मिले। कहा भाई आप खैरियत से हो? कहां भाई, क्यों भागे? तो कह रहे मौलाना अभी तक मुझे कोई डर नहीं था। उन्होंने कहा भाई कल रात मस्जिद का मुअज्जिन मर गया, सर्दी बहुत थी, हमने दफनाया नहीं, हमने उसे मस्जिद में ही रख दिया। हमने कहा कल आएंगे, इसे गुसल देंगे, कफन देंगे। कहा कौन सा मर्ज मुअज्जिन, कौन बंदा मर गया? कहा यही जो जनाजा पड़ा हुआ है। तो कहता पूरी रात मैं एक मुर्दे के साथ एक ही कंबल में सोया रहा। कह रहा जब तक पता नहीं था तो कोई डर और फियर नहीं था। मौलाना जैसे पता चला मैं एक महीना रात को सो नहीं पाया। अब मुर्दे से क्या खौफ करना? लेकिन क्योंकि हमें यकीन नहीं है कि मुर्दा नुकसान नहीं देता। अब मंजिल यकीन पे इंसान कब पहुंचेगा? आपके इसी शहर में, इसी मोजम्बिक में, आपके इसी जमात में कोई बंदा होगा जो मुर्दे से नहीं डरता, वो कौन है? जिसका काम है मुर्दों को धोना, जिसे आप बोलते हो गसाल, वो क्यों नहीं डरता? कब्रिस्तान में जो कब्र खोदता है उसे रात के 3 बजे भी बोलो कब्र खोदो, वो कभी डरता नहीं है। क्यों नहीं डरता? क्योंकि उसने इतनी बार मुर्दों को धोया है, इसे कहते हैं रिपीटेशन। वो मंजिल यकीन पे पहुंचा कि कोई मुर्दा उठने वाला नहीं है। अभी अल्लाह की आवाज आती है वअबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, इतनी अल्लाह की इबादत करता कि खुदा तुझे क्या अता करे, मकाम यकीन अता करे। तो हर मोमिन को, किसी न किसी मोमिन को गुसल देना चाहिए, किसी न किसी मोमिन का जनाजा कब्र में उतारना चाहिए, ताकि हम मंजिल यकीन पे पहुंचे कि कोई मुर्दा हमें नुकसान नहीं देता, और मरने के बाद जो कुछ भी होना है वो आलम बरजख में होना है। इस कब्र में सिर्फ इंसान का बदन जाता है, और जो इंसान अपनी जिंदगी के आमाल से मुतमइन हो वो कभी भी मौत से घबराता नहीं है। आओ करबला के मैदान में, कि इमाम हुसैन ने कहा मैंने सबसे बेअत उठा ली, जिसने जाना है वो चला जाए। कहने लगे मौला अगर 70 मरतबा हमें मारा जाए, मारने के बाद जिस्मों के टुकड़े टुकड़े किए जाए, उसके बाद हमें जलाया जाए, जलाने के बाद राख बना के हवा में उड़ा दिया जाए, फरमा मौला फिर भी अगर पैदा करेंगे हम अपनी जानों को आपके वजूद पे क्या करेंगे, कुर्बान करेंगे। जब इश्क हकीकत से हो जाए तो इंसान कभी मौत से घबराता नहीं है। दिलों को करबला की तरफ रवाना करें और उस अजीम शख्सियत को सलाम करें जिसकी वजूद की बरकत में आज हमारा दीन भी बचा हुआ है, ईमान भी बचा हुआ है। अस्सलाम अला अल हुसैन।
حسین سب مل کے السلام علی الحسین وعلی علی ابن وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب بلند آواز سے السلام علی وعلی علی ابن وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب میرا سلام ہو سکینہ کے زخمی کانوں پہ فرمایا شیو جب جب پانی پیو میری سکینہ کو یاد کیا کرو میرا سلام ہو ان ننے سے رخساروں پہ جن کا رنگ بدلتا رہا کسی نے میرے چوتھے امام سے کہا مولا کیا شمر کی اپنی کوئی بچے نہیں تھے امام نے فرمایا لئی صاحب اولاد تھا فرمایا مولا جس کی بچیاں ہو وہ کبھی بچیوں کو تماچے نہیں مارتا امام نے فرمایا لئی کی دشمنی سکینہ سے نہیں تھی اگر کوئی تجھے زیادہ تکلیف دینا چاہے وہ تجھے نہیں مارے گا وہ تیرے سامنے تیرے بچے کو مارے گا کہاں جب میرا دل دکھانا تھا یہ سکینہ کو تماچے مارتا تھا جب زینب کا دل دکھانا تھا یہ لئی سکینہ کو تماچے مارتا تھا کریموں کا گھرانہ ہے غیروں کے بچوں سے اتنی محبت کی اللہ جانے اپنے بچوں سے کتنا پیار کرتے ہوں گے بی بی زینب اکثر ایک جملہ کہتی تھی فرماتی تھی زینب کو دکھ اس بات کا نہیں زینب کو غیروں نے نہیں پہچانا زینب کو دکھ اس بات کا ہے کہ زینب کو اپنوں نے نہیں پہچانا میں کہوں بی بی اپنوں نے کبھی نہیں سوچا کہاں زینب کہاں شرابی کا دربار ایک چھوٹی بچی تھی اسے امام حسین یتیمہ کو گھر لے کر آئے ایسے پالا جیسے اپنے بچوں کو پالتے ہیں جب اس بچی کی جوانی ہوئی امام حسین نے اس کی شادی شام میں کرا دی ہر سال مدینے آتی تھی کہتی تھی مولا میں اپنے شوہر کو بتاتی ہوں میرا حسین بڑا کریم ہے مولا جب جب آتی ہوں کہتا ہے اپنے مولا کو کہنا کب میرے گھر آئے گا میں بڑے بڑے سفرے لگاؤں گا میں تیرے مولا کی بڑی دعوت کروں گا امام نے فرمایا شیریں ہم آئیں گے لیکن شیریں تو پہچان نہ سکو گے
ये मोमिना अपनी जगह से खड़ी हो गई, कहने लगी मौला उन आंखों को निकाल दो जो अपने मौला को न पहचाने। इमाम ने फरमाया शीरीन तेरा कसूर नहीं होगा, अरे हालात बदल जाएंगे। लेकिन फरमाया शीरीन मेरी वसीयत याद करना, जी मेरे मौला जान आप कुर्बा। फरमाया शीरी कैदी बड़े मजलूम होते हैं, शीरी कैदियों का खास ख्याल रखना। शीरीन अपने वतन वापस चली गई, अली की बेटियां लुट गए, कैदी बन के शाम के बाजार में आए। शीरीन का शोहर बाजार से गुजर रहा था, इसकी निगाह सकीना के जख्मी कानों पे पड़ गए, वो जख्मी रुखसारों पे पड़ गए। रोता हुआ घर गया, कहने लगा शीरीन कहती थी जब कोई कैदी नजर आए उसे घर लेकर आओ। ओ शीरी मेरी जिंदगी गुजर गई, कभी मैंने चार साल कैद नहीं देखे। शीरी ने कहा मेरे मौला की वसीयत, कैदियों को जल्दी घर लेकर आओ। अब कयामत का मंजर था, जिसे ज़ैनब ने हिजाब सिखाया था, जिसे ज़ैनब ने कुरान पढ़ाया था, जब सैयदा शीरी के घर में आए, शीरी के सर पे चादर मौजूद है, लेकिन हाय अली की बेटी। शीरी ने जल्दी जल्दी से सुफर लगाया, पानी रखा। कहती है कैदी बीबियो जितना पानी पीना है पी लो, अभी मैं खाने का बंदोबस्त करती हूँ। कैदी बीबियों ने कहा मोमिना हमें पानी नहीं चाहिए, अगर इजाजत तो तेरे घर में मातम कर ले, क्योंकि हम बड़े मजलूम हैं, एक दिन में हमारे घर से 18 लाश निकली है, किसी ने हमें रोने नहीं दिया। कहती है कैदी बीबियो जितना रोना है रो लो, मैं तुझे नहीं रोकूंगी। अजादारो या कैदी बीबी उठी, बड़ा दर्द भरा बहन गया, रोके कहने लगी आय अली अकबर के प्यासे बाबा, आय अली अकबर के गरीब वतन बाबा। या शीरीन अपनी जगह से उठी, आय कैदी बीबी चुप हो जा, अकबर मेरे मौला के बेटे का नाम है। अल्लाह अकबर पे मेरे बच्चे कुर्बान कर दे। कैदी बीबी ने गमों में ना इजाजत नहीं तो मातम नहीं करेंगे। कहती है नहीं कैदी बीबी मैं तुम्हारा दिल दुखाना नहीं चाहती, लेकिन ये नाम ले लो मेरे मौला के बेटे का नाम है, अगर तुम्हारे मखदूल की कोई बेटी है उसका नाम लेके बैन करो। एक मर्तबा और कैदी बीबी उठी, रोके कहने लगी है सकीना के प्यास बाबा, सकीना के गरीब वतन बाबा। शीरी ने कहा कैदी बीबी चुप हो जा, ये भी मेरे मौला की बेटी का नाम है। अल्लाह मेरे मौला की खैर करे। कैदी बीबियां फिर खामोश हो गई।
कहती है कैदी बीबियों अगर तेरे मखदूल का कोई भाई है उसका नाम लेके बैन करो। अदादारो फिर से कोई कैदी बीबी उठी रोके कहने लगी आय अब्बाद के गरीब भैया आय अब्बाद के प्यासे भैया। शीरी ने कहा कैदी बीबी चुप हो जा ये तो मदीने वालों के नाम है। अल्लाह मेरे मौला की खैर करे। अब शीरी को कुछ समझ नहीं आया कहने लगी कैदी बीबी ओ तूने मुझे बड़ा रुलाया मैं तुम्हें आखिरी मोहलत देती हूँ अगर तेरे मखदूल की कोई बहन है उसका नाम लेके बैन करो। अदादारो अब कोई और बीबी नहीं उठी रिवायत के जुमले एक मर्तबा ज़ैनब उठी रोके बैन किया आए उजड़ी हुई ज़ैनब के प्यास भैया आए उजड़ी हुई ज़ैनब के गरीब भैया। यहाँ शीरीन आगे बड़े बीबी ज़ैनब के कदमों में गिरे हाथों को जोड़ा आए कैदी बीबी तू कौन है तेरा मेरे हुसैन के साथ क्या रिश्ता है। रिवायत के जुमले हैं सैयदा ने अपने बालों को हटाया कहने लगी शीरें नहीं पहचाना अना ज़ैनब बिन्त अली ओ शीरी मैं ज़ैनब ओ शीरी तेरे मेहमान हो गए ओ शीरी तेरे मौला ने वादा पूरा किया लेकिन तूने नहीं पहचाना। ऐ खुदा तुझे ज़ैनब की लुटी हुई चादर का वास्ता तुझे अली अकबर के सीने में लगी बरछी का वास्ता तुझे सकीना के जख्मी रुखसारों का वास्ता। हमारे मौला और आका इमाम जमाना का ज़हूर फरमा। ऐ खुदा हम सब को आकिबत में खैरी नसीब फरमा हम सब के सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमा। ऐ खुदा लखस फिलिस्तीन के मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा हम सब को वाजिबात पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा महरमात से बचने की तौफीक नसीब फरमा। परवरदिगारा बेहक मोहम्मद व आले मोहम्मद जिन मरहुमा के लिए मजलिस रखी गई उनके दरजात को बुलंद फरमा हमारे तमाम मरहूमीन को शहदाए करबला के साथ मशहूर फरमा कब्र क़यामत में शफात इमाम हुसैन नसीब फरमा। परवरदिगारा हम सब को आक़िबत बख़ैरी नसीब फरमा हाज़रीन के घरों पर अपनी रहमतों को बरकतों को नाजिल फरमा हर तरह की नज़र बद और परेशानियों से हम सब को महफूज फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम मुतवज्जिह ज़ियारत।